अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? यू आर फाइन। आई एम मिस्टर वालेकुम सईदुल्ला सलाम। खान, योर इंग्लिश टीचर। आई एम मिस्टर सईदुल्ला खान, योर इंग्लिश टीचर, फर्स्ट ईयर जी। टुडे इंशाल्लाह वी विल लर्न टाइप्स ऑफ नाउन्स, ओके, एंड द नाउन्स एंड इट्स काइंड्स, ओके। डू यू वॉच स्क्रीन? ओके, यस वी कैन। हाँ, देयर इज अ टॉपिक types of nouns, okay, first year G. Again I'm repeating and inshallah we'll start it. Since your childhood you have been learning nouns and kinds of noun and moods of noun and use of nouns, many things we have learned about the noun. I think so, you know, as you have already told me before, means the kinds of noun, or that, you know, what is a noun? Noun is the name of anything. Name of anything is a noun. Okay, there's no need to go in a detail or in any further big definitions. Okay, just learn or try to understand the key points. Okay, okay. Now, okay. Now we're gonna start types of noun. But there are many types of noun. Types of noun is ye nouns jo hai na beta, noun important part. Of speech, parts of speech का एक important part है, okay? It is a very important part, parts of speech, okay? So what is a noun? We have already discussed and just already mentioned you, okay? Now the kinds of noun. There are so many kinds of noun, but there are five big kinds of noun, okay? Otherwise we have made many different kinds, but among them. Only two kinds of noun are there, okay? Only two kinds of noun over there. Number one is common noun, second one is proper noun, okay? Common noun or proper noun, my dear, all the kinds have been made or derived that is from common noun, okay? जितनी भी काइंड्स हैं नाउन की, वो सारी की सारी कॉमन नाउन्स हैं। डू यू गेट इट? ओके, वट एवर द काइंड्स ऑफ नाउन्स, दे आर फ्रॉम कॉमन नाउन। ओके, हाउ? आई विल इंशाल्लाह लेट यू नो एंड इंशाल्लाह विल सी। नाउ सी द स्क्रीन, द नेक्स्ट स्क्रीन इज कमिंग टुवर्ड्स यू। कॉमन नाउन, common noun is the first kind of noun, okay? Why they are common noun, okay? My dear, it is written in a detail, so I will not go in a detail. I'll just mention you the main points of a common noun. Beta, name of anything in general, name of anything in general that is called common noun, not a particular name, okay? That is a very common name of anything, that is a general name of anything, that is called common noun. Okay, the common means general, not particular. Okay, so in this way you can understand the common nouns. What are the common nouns? Okay, for example, on the screen you can see the examples: teacher, car, music, danger, receipt. These are common noun. These are the examples of common noun. There are many examples of common noun, but why these are given here so that you can understand easily with examples. Teacher may be anyone. If in place of teacher I will put the name of my teacher, suppose I am English teacher, but my name is Mr. Saidullah Khan. So Said is my proper name, or teacher is a common noun. Okay, teacher is a common noun because it's a general name. Okay, Saeed is not general name. Saeed is a particular name. Okay, so that is why it is called common noun. Car can be anyone. Okay, koi bhi car ho sakti hai, my dear. Okay, but if I mention the name of Mercedes, so it is a particular name. Do you get my ideas? Okay, music. Can be any music. We are not talking about the lyrics. We are not talking about the fast music. We are not talking about the pop music. Okay, we are just said the music. Danger, any danger. Receipt, any receipt.
So these are common noun. Now example number one in a sentence. Have you seen my dog? Here the word dog is a common noun. He said, have you seen my dog? So have you seen my dog? Dog, what is dog? Dog is a common noun. The books are on your desk. So books as well common noun. Desk is also common noun. We did not mention the name of book. If we mention the name of book, my English first year book, that is proper noun. This is a particular name. Okay. But I said, have you seen my book? So that is called common noun. Okay. I think so. You have understood. Do you get my words? Yes, sir. Okay. Thank you. Now, next. Next skin is proper nouns. What are the proper nouns? As opposite of common noun, which we are just discussing about the proper common noun. So we have already discussed about a proper noun. Suppose particular name of anything is called. Particular name of anything is called. Yes, tell me. Proper noun. Okay. Proper. Suppose. Name of whether it is place, organization, thing, and animals, whoever, the particular name, it is called proper noun. But the rule of proper noun is, when we write a proper noun, it must be written with capital letters. Okay? It must be written with capital letters. Whether it comes in the beginning of a sentence, whether it is comes in middle of the sentence or at the end of a sentence, it always written with capital letters. Suppose if I say Ahmed is my friend, so Ahmed, I will write A capital of Ahmed, okay, not a small A with Ahmed. Okay, so look at here the example. Jen, Thailand, Sunday, James Bond, Einstein, Superman, Game of Thrones, or Shakespeare. These are the particular names. Look at the example. Let me introduce you to Mary. Mary is used here as a noun. Okay. It is not that Mary which you are going to join with another person and make a connections and then husband and wife. That is not marry. Okay. That is, yeah. Yes. Well done. Next. So the capital of Italy is Rome. So Italy or Rome, Italy or Rome. Here are both proper noun. Okay. Italy ki jagah agar yahan city hota, so that is common noun. Okay. But Italy is the proper noun. Next. He is the chairman of the British Broadcasting Corporation. The British Broadcasting Corporation, my dear, it is proper noun. It's not a common noun. Getting? Do you hear my voice? Yes, sir. Okay. Yes, sir. I was born in November. November is a month, name of month. If you say I born in any month, so month is common noun. November is the particular name of a month. That is why it's a particular name or proper noun. I think so. You have understood. Some adjectives that we make from proper noun also usually start with a capital letter. For example, Shakespeare se hum Shakespearean banate hain. Shakespeare is a name, proper noun. Shakespearean period kehte hain. Shakespearean era kehte hain. Yani Shakespeare ka door. So Shakespearean jo word humne kaha, that is also proper hoga aur ye adjective hoga, ise bhi hum capital letter se likhenge. Isi tarah Orwellian, Orwell, George Orwell was also a best writer. Ab dekhiye George Orwell aapne kaha, to Orwellian jo hai ye bhi ek proper noun hoga. Next, come to the next slide. Now next one is a concrete noun. Do you understand the concrete noun? Yes. No? Listen. But a concrete noun means the noun has physique. Okay. The thing has physique.
the physical thing that you can touch. Okay, concrete noun you can touch, that has a physique to be touched. Okay, that is called concrete noun. Men, eyes, head, car, furniture, mobile, phone, is, these are concrete noun. Okay, do you get my idea? Next, how many stars are there in the universe? So my dear, stars are also concrete noun because it can be touched, but it is not in our access. But if it is in our access, we can touch it. Okay, now how you met James Bond? James Bond is a person you can touch, you can see. Okay, pour the water down the drain. Water can be touched. Okay, drain also be touched. So these are also concrete noun. Now next. Excuse me. Yes, please ask. सर आपने पीछे यूनिवर्स का लफ्ज इस्तेमाल किया लेकिन यूनिवर्स तो हम टच नहीं कर सकते ना किसी ने देखा पूरा. Okay, listen. The word universe is not a concrete noun. Okay. Make it clear. That's why I did not mention, but it has been highlighted. Okay. Next, abstract noun. Sir, excuse me, sir. Yes. Sir, yeah, आपने पहले बताया कि James Bond जो है अभी आपने पीछे बताया. Yes. Yes. कि वो concrete है. वो proper noun भी तो हो सकता है James Bond. Of course, proper noun भी होता है. तो इसमें मैंने अभी बताया ना, प्रॉपर नाउन से जब बनाते हैं तो वो हमारा कॉन्क्रीट नाउन भी हो सकता है. अब देखें ना आप, सईद, आई एम अ सईद, मैं एक्चुअली हूँ तो प्रॉपर नाउन, लेकिन मैं अगर इसकी मजीद कैटेगरी में जाऊंगा तो बेटा ये कॉन्क्रीट भी है. गेटिंग? अब जैसे सपोज ये जो लैपटॉप आप यूज कर रहे हैं, लैपटॉप, ठीक है, अगर इस लैपटॉप का नाम है डेल, डेल का लैपटॉप है, या आपका एप्पल वालों का है, किसी का भी है, ये प्रॉपर भी है. अगर मैंने कहा सिर्फ लैपटॉप तो कॉमन हो जाएगा, लेकिन कॉमन और प्रॉपर होने के साथ साथ इनकी फिजिक है ना, इनको काउंट भी तो कर सकते हैं ना, इनको टच भी कर सकते हैं ना, तो ये कॉन्क्रीट नाउन भी होगा. गेटिंग? गेट नाउ. एब्स्ट्रैक्ट नाउन, आइए एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होते हैं. एब्स्ट्रैक्ट नाउन वो होते हैं माय डियर, एब्स्ट्रैक्ट नाउन आर दोज नाउन कैन नॉट बी टच्ड और सीन, कैन बी फेल्ट. इसकी फीलिंग्स भी होती हैं इसमें, आप उसे फील कर सकते हैं, आप उसे टच नहीं कर सकते और सी यानी वॉच नहीं कर सकते, देख नहीं सकते. सपोज अगर हम कहते हैं हैप्पीनेस, हैप्पीनेस इज नॉट अ कॉन्क्रीट नाउन, हैप्पीनेस इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन, बिकॉज हैप्पीनेस इज अ फीलिंग, नेम ऑफ फीलिंग, खुशी, एक खुशी जो ये फीलिंग्स है उसका नाम है हैप्पीनेस. तो खुशी की जो फीलिंग्स है उसको हैप्पीनेस कहते हैं. सो हैप्पीनेस कैन नॉट बी टच, कैन नॉट बी सीन. अगर आपने हैप्पीनेस को टच किया तो बताएं कैसी होती. इफ यू हैव सीन द हैप्पीनेस सो लेट मी नो. हैप्पी पर्सन यू कैन सी, ऑनेस्ट पर्सन यू कैन सी, बट ऑनेस्टी कैन नॉट बी सीन. ऑनेस्टी कैन बी फेल्ट, ऑनेस्टी कैन बी ऑब्जर्व्ड. ओके, हम किसी को ऑब्जर्व करते हैं तो कहते हैं यार ये बंदा ऑनेस्ट है या ये बंदा ऑनेस्ट नहीं है. तो अब देखिए इसमें फीलिंग्स भी आ सकती हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन में, एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आपके आइडियाज भी आ सकते हैं. जैसे करेज, करेज आल्सो अ फीलिंग. ओके, डेंजर, ट्रुथ, ये सारे क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है. फॉर एग्जांपल, हु किल प्रेसिडेंट कैनेडी इज अ रियल मिस्ट्री. मिस्ट्री जो वर्ड इस्तेमाल किया है इट्स ऑल्सो एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन. ट्रुथ, एब्स्ट्रैक्ट नाउन. ओके, ट्रुथ, सच, सच्चा इंसान तो नजर आएगा, सच नजर नहीं आएगा, सच को आप छू नहीं सकते. गेटिंग? तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन के लिए समझ लीजिए, कीप इन योर माइंड, एब्स्ट्रैक्ट नाउन आर दोज नाउन हु कैन नॉट बी टच्ड और सीन, इट कैन बी फेल्ट. ओके, और आइडियाज, ये आइडियाज हो सकते हैं, फीलिंग्स हो सकते हैं. गेटिंग? नेक्स्ट, काउंटेबल नाउन्स. यू नो वेरी वेल काउंटेबल नाउन्स. डू यू अंडरस्टैंड काउंटेबल नाउन? काउंटेबल नाउन को यूं समझ लीजिए, द नाउन हैज अ फिजिक टू बी काउंटेड, दैट इज कॉल्ड काउंटेबल नाउन. गेटिंग? अब सपोज हम कहते हैं यू कैन काउंट, काउंटेबल नाउन, इसको काउंट नाउन्स भी कह सकते हैं. डिफरेंट बुक्स में काउंट नाउन्स भी लिखे हुए हैं. गेटिंग? जैसे सपोज आई हैव ओनली $5, डॉलर्स, डॉलर्स कैन बी काउंटेड. ओके, नाउ ईयर्स,
कहते हैं द अर्थ वॉज फॉर्म 4.6 बिलियन ईयर्स अगो, तो ईयर्स कैन बी काउंटेड हाउ मेनी ईयर्स, 6 बिलियन, 4.6 बिलियन, सो ईयर्स, ईयर्स कैन बी काउंटेड, पीपल कैन बी काउंटेड, कार कैन बी काउंटेड, दैट्स व्हाई दीज आर काउंटेबल नाउन, गेटिंग? तो काउंटेबल नाउन के लिए अपने जहन में ये बात रखिए कि काउंटेबल नाउन आर दोज नाउन दे हैव अ फिजिक टू बी काउंटेड, उनकी फिजिक होनी चाहिए कि उनको काउंट किया जा सके, गेटिंग? अब वाटर जो है, वाटर की फिजिक नहीं है काउंटेबल में, वाटर कैन बी मेजर, वो वजन किया जा सकता है उसको, गेटिंग? नेक्स्ट, सर यहां पे अर्थ भी तो हो सकती है, अर्थ काउंटेबल है? यस सर, कई अर्थ है बेटा, देखिए नाउ अनकाउंटेबल नाउन्स, अनकाउंटेबल नाउन्स क्या समझेंगे आप, डू यू अंडरस्टैंड? इफ यू अंडरस्टैंड सो प्लीज लेट मी नो, ओके लिसन, आई जजमेंट, हाँ, द थिंग हैज नो, no, that cannot be counted, not that has no physique to be counted. भाई उसकी physique ही नहीं, आप उसे count नहीं कर सकते. जैसे oil, oil की physique ही नहीं है कि उसे count कर सके आप. Getting? Stars भी count नहीं होते. जी बेटा. Stars भी नहीं count हो सकते. Stars. सर वो countless में आएगा. Very good. इसका अंदर तुमने कहीं मेरी video देखी है? यस सर, आपने क्वेश्चन पूछा था ना उसमें, एक काउंटलेस और अनकाउंटेबल में क्या फर्क है. वेरी गुड, थैंक यू सो मच, इट मींस यू हैव बीन वाचिंग माय वीडियो, वेरी गुड, थैंक यू. इट इज इन द डिफरेंट प्लेस ऑफ, वेट अ मिनट, ओके, इट इज इन द डिफरेंट प्लेस ऑफ काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन, यू डिस्कस, आई एम जस्ट गोइंग टू टीच यू, कंटिन्यू, ओके. Okay, now I was just telling you that one is a uncountable noun. So, bete, uncountable noun that cannot be count, that has no physique to be counted. Okay, suppose money. Money is not a countable noun. Rupee is a countable noun. Rupee can be counted. Money cannot be counted. आप कहेंगे कैसी बात कर रहे हैं सर? कहते हैं उसके पास बहुत दौलत है. जब हम ये लफ्ज इस्तेमाल करते हो, तुम्हें बहुत दौलत है. तो दौलत कैन नॉट बी काउंटेड. हाँ, हम ये कह सकते हैं उसका 1,00,000 रुपया है, उसके पास बिलियन रुपीज हैं, बिलियन डॉलर्स हैं, तो बेटा वो काउंटेड है. लव्स मनी इज नॉट काउंटेबल. ओके, द वर्ड इलेक्ट्रिसिटी इज नॉट काउंटेबल, राइस इज नॉट काउंटेबल. ओके, बट आई वॉज जस्ट टॉकिंग अबाउट यू काउंटेबल और काउंटलेस नाउन. काउंटलेस नाउन, जैसे अक्सर बच्चे कहते हैं स्टार्स आर अनकाउंटेबल. नहीं बेटा, स्टार्स आर काउंटलेस प्लेस के लिहाज से. अगर वो आसमान पर है, स्टार्स आर इन द स्काई, दे आर काउंटलेस. लेकिन इफ आई व्हेन आई आस्क यू हाउ मेनी स्टार्स ऑन द फ्लैग ऑफ पाकिस्तान, आप बता सकते हैं मुझे? वन. तो वन काउंट कर रहे हैं ना बेटा स्टार को? यस. तो स्टार काउंटेबल है, लेकिन इसकी प्लेस के लिहाज से. अब जैसे हेयर, आपके सर पे जो बाल है बेटा, ये काउंटलेस नहीं होंगे, ये अनकाउंटेबल नहीं होंगे, ये होंगे काउंटलेस. काउंटलेस क्योंकि इस जगह पर आप, यू कैन नॉट काउंट योर हेयर. लेकिन अगर मैं ये कहता हूं कि सीआईडी फाउंड अ हेयर ऑन द कोर्ट ऑफ द क्रिमिनल, क्रिमिनल की कोर्ट पर सीआईडी को एक बाल मिला, तो अब देखिए एक बाल, वन हेयर, अ हेयर कैन बी काउंटेड. यस, तो इस तरह बेटे एक होता है अनकाउंटेबल, एक होता है काउंटलेस. अनकाउंटेबल उसे कहेंगे जिसकी फिजिक ही ना हो काउंट करने की. जैसे वाटर, इसकी फिजिक ही नहीं है बेटा, हम काउंट ही नहीं कर सकते. जैसे फ्लावर, आटा, आटे की फिजिक ही नहीं है, हम उसे काउंट नहीं कर सकते. गेटिंग? आटे की फिजिक ही नहीं है, हम उसे काउंट ही नहीं कर सकते. आ रही बात समझ में? अब काउंटेबल, अनकाउंटेबल और काउंटलेस में डिफरेंस क्लियर हुआ बेटा? ओके, थैंक यू. नेक्स्ट, नाउ वी हैव अ शुगर भी काउंटेबल. शुगर बेटा कैसे हो सकती है, सुनिएगा. अगर आपसे सिर्फ शुगर का है वर्ड, शुगर, तो ये अनकाउंटेबल होगी. गेटिंग? लेकिन आपने कहा कि अ स्मॉल पार्टिकल या क्रिस्टल, अ क्रिस्टल ऑफ अ शुगर, तो क्रिस्टल कैन बी काउंटेड. अ क्रिस्टल ऑफ अ शुगर कैन बी काउंटेड. सपोज आपने एक कप चाय पी,
और नीचे कुछ क्रिस्टल रह गए। अब वो क्रिस्टल इतने ज्यादा हैं तो आप नहीं गिन सकते, तो वो काउंटलेस हैं, अनकाउंटेबल नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर बाजों का ऐसा होता है कहीं चीनी गिरी भी होती है, नीचे बिखरी भी होती है, उनमें से एक या दो क्रिस्टल आप अपने फिंगर्स पर उठाते हैं और देखते हैं कि ये कहीं पार्ट ऑफ ग्लास तो नहीं है, पीसेस ऑफ ग्लास तो नहीं है, या शुगर है, तो शुगर का पार्टिकल जो है ना, जिसे हम कहते हैं क्रिस्टल, तो वो तो काउंटेबल है, लेकिन शुगर जो है वो काउंटेबल नहीं है। गेटिंग क्लियर हो गई बात? यस। नेक्स्ट कलेक्टिव नाउन पे आइए। कम टू द कलेक्टिव नाउन्स। व्हाट आर द कलेक्टिव नाउन्स बेटे? कलेक्टिव नाउन्स आर द नाउन्स, वो नाउन्स होते हैं बेटे, इनको समझ लीजिए, कुछ ऐसा होता है जिसे कहते हैं ग्रुप ऑफ समथिंग। ग्रुप ऑफ समथिंग नहीं, बल्कि द नेम ऑफ ग्रुप ऑफ समथिंग। यू मेड अ ग्रुप ऑफ एनीथिंग, किसी भी चीज का आपने कलेक्शन बनाई। द कलेक्शन ऑफ समथिंग नहीं, द नेम ऑफ द कलेक्शन ऑफ समथिंग दैट इज कॉल्ड कलेक्टिव नाउन। सपोज द यू हैव अ सम कीज, आपके पास कुछ कीज हैं, उस कीज को आपने एक की चेन में कर लिया, एक बंच बना लिया, तो बंच ऑफ कीज आपने कहा, तो बंच ऑफ कीज इट इज अ कलेक्टिव नाउन, तो बंच कलेक्टिव नाउन होगा। गेटिंग? इसी तरह हम कहते हैं कि क्लास, सी एल ए डबल एस, क्लास, फर्स्ट ईयर क्लास, सेकेंड ईयर की क्लास, तो क्लास, द वर्ड क्लास इज अ कलेक्टिव नाउन। गेटिंग? द वर्ड क्लास इज अ कलेक्टिव नाउन। आर्मी, फैमिली, कंपनी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, फैमिली, कंपनी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, आर्मी, क्लास, फ्लॉक ऑफ बर्ड्स, ओके, पाइल ऑफ बुक्स, तो पाइल, ये सब क्या है? कलेक्टिव नाउन है, ये सब क्या है? कलेक्टिव नाउन्स है। गेटिंग? डू यू अंडरस्टैंड? हेलो, कलेक्टिव नाउन्स, कलेक्टिव नाउन, अंडरस्टूड? कलेक्टिव नाउन्स, हाँ, अंडरस्टूड द कलेक्टिव नाउन। नेक्स्ट कंपाउंड नाउन्स, ये पीछे आज किसी की अजान की आवाज आ रही है, ओके। नाउ कंपाउंड नाउन्स, कंपाउंड नाउन्स क्या होते हैं बेटे? व्हेन वी ज्वाइन टू नाउन्स इन अ वन फॉर्म, जब हम दो नाउन्स को एक फॉर्म में ज्वाइन करते हैं, इसमें क्या क्या हो सकता है? नाउन प्लस नाउन, यानी दो नाउन एक साथ हो सकते हैं, या यूं भी हो सकता है एडजेक्टिव प्लस नाउन, एडजेक्टिव और नाउन दोनों को प्लस करके भी हम कंपाउंड नाउन बनाते हैं। कंपाउंड मीन्स ज्वाइनिंग, ओके, किसी चीज की शमूलियत या ज्वाइनिंग है, दो या दो से ज्यादा चीजों को मिलाकर कोई चीज बनाया जाए, दैट इज कॉल्ड कंपाउंड, ओके। सपोज एक हम बालों में जब हेयर कॉम्बिंग करते हैं तो हेयर ब्रश होता है, ठीक है ना, हेयर ब्रश, हेयर भी नाउन है, ब्रश भी नाउन है, हेयर एक अलग नाउन है और ब्रश एक अलग नाउन है, लेकिन इन दोनों को मिलाकर उसका नाम रखा गया, उस ब्रश का क्या? हेयर ब्रश। तो हेयर ब्रश अब जो होगा ये कौन सा नाउन होगा बेटा? कंपाउंड, कंपाउंड, शाबाश। इसी तरह देखते हैं कि हम कहते हैं बस स्टॉप, बस इज ऑल्सो अ नाउन, स्टॉप इज ऑल्सो अ नाउन, भाई बस स्टेशन को बस स्टॉप भी तो कहते हैं, तो बस स्टॉप, तो बस इज अनदर नाउन, स्टॉप इज अनदर, लेकिन हम इसको मिलाकर एक चीज का नाम बनाते हैं तो फिर वो कंपाउंड हो जाता है और ये कहलाता है हमारा कंपाउंड नाउन। बस स्टॉप हो गया, मदर इन लॉ हो गया, देखिए मदर भी नाउन है, लॉ भी नाउन है, इन इसमें प्रेपोजिशंस लगाया है, मदर इन लॉ, तब इसका मतलब कंपाउंड नाउन है, हाइफिनेटेड भी होते हैं, इसमें बीच में हाइफन भी आता है। जैसे हम कहते हैं फुटबॉल, फुट इज नाउन, बॉल इज ऑल्सो नाउन, फुटबॉल, ये भी कंपाउंड नाउन है, तो ये सारे कंपाउंड नाउन कहलाते हैं। गेटिंग? वन नाउन आई जस्ट ऑल्सो मेंशन यू, दैट इज नॉट ऑन द स्क्रीन, बट आई जस्ट मेंशन यू, राइट डाउन द नेम ऑफ द नाउन विच इज रिमेनिंग। डू यू रिमेंबर? कलेक्टिव वी हैव डन, एब्स्ट्रैक्ट वी हैव डन, काउंटेबल अनकाउंटेबल नाउन वी हैव डन, कॉमन एंड प्रॉपर नाउन वी हैव डन, विच वन इज मिसिंग? Concrete भी हो गया, concrete we have done, material nouns my dear, material nouns,
मटेरियल नाउन्स, व्हाट आर द मटेरियल नाउन्स? हेलो हेलो, यस बेटा लिसन, मटेरियल नाउन्स की डेफिनेशन सुन लीजिए, हाँ फिर देन यू विल आंसर योरसेल्फ, ओके? द नेम ऑफ मटेरियल नाउन्स, व्हाट आर द मटेरियल नाउन्स? ओके, मटेरियल नाउन्स आर द नाउन्स विच, स्क्रीन आ रही है बेटा? ओके नाउ लिसन, डू यू हेयर माय वॉइस बेटे? डू यू हेयर माय वॉइस? यस यस, ओके यस, नाउ लिसन, मटेरियल नाउन्स वो नाउन होते हैं, द मटेरियल विच इज यूज्ड टू, द मटेरियल विच इज यूज्ड टू मेक अनदर थिंग, वो मटेरियल जो किसी चीज को बनाने में इस्तेमाल हो, दैट इज कॉल्ड मटेरियल नाउन्स. सपोज आप हैंड फ्री अभी आप लगाकर बात कर रहे हैं और सुन रहे हैं, तो दिस हैंड फ्री इज नॉट मटेरियल नाउन, हैंड फ्री इज अ कॉमन नाउन, बट इसका प्लास्टिक, जो इसमें प्लास्टिक यूज हुआ है या जो फैब्रिक इसमें यूज हुआ है, दैट इज कॉल्ड मटेरियल. द चेयर ऑन विच यू आर सिटिंग, दैट इज कॉन्क्रीट नाउन, चेयर इज अ कॉन्क्रीट नाउन, बट चेयर में जो वुड इस्तेमाल है ना, वुड, दैट वुड इज कॉल्ड मटेरियल नाउन. गेटिंग? यस. सपोज पेन, पेन इज नॉट मटेरियल नाउन, पेन इज अ कॉन्क्रीट नाउन, पेन में जो प्लास्टिक इस्तेमाल हुआ है वो उसका मटेरियल नाउन होगा. गेटिंग? सो डू यू अंडरस्टैंड अबाउट द मटेरियल नाउन? यस. ओके, सो वी हैव, हाँ, जैसे क्ले मटेरियल नाउन है, गोल्ड मटेरियल नाउन है, सिल्वर मटेरियल नाउन्स है. गेटिंग? सो वी हैव डन हियर द सम मींस मटेरियल नाउन्स. ओके, सो माय डियर स्टूडेंट्स, आई थिंक सो यू आर गेटिंग माय आइडियाज, माय वर्ड्स एंड माय लेक्चर. डू यू गेट माय लेक्चर? यस. ओके, नाउ नेक्स्ट वी आर जस्ट गोइंग टू स्टार्ट हियर. Another screen will be in front of you. That would be exercise. That is an exercise. Kinds of pronoun. So please note it down or just make a screenshot. You'll have to let me know in sentence number one, say what type of nouns are used here. One by one. Okay. First sentence number one. What is the question? Question is, put out the nouns in the following sentences and state whether they are common, proper, collective or abstract. Okay, common, proper, collective or abstract, or you can also add material. Okay, now sentence number one, the angry mob pelted, sir. Angry mob pelted stones at the police. Okay, now you solve it yourself. Okay, then I'll give you the answer. You match the answer, inshallah you will find what you have did, what have you done wrong or right. Okay, do you get my ideas? Sir, honesty is abstract now. Number two, very good. Honesty is the best policy. The policy kya hai? Policy is also a noun. Abstract noun, very good. Honesty also abstract noun, policies also abstract noun. Next. Abstract noun, sir. Well done. Abstract noun. Well done. Abstract noun. Okay. You must always speak the truth. Is truth. Truth. What type of noun truth is? Abstract noun. Abstract noun. Abstract noun. Abstract noun. Okay. Good. And truth is also abstract noun. Julia is my youngest sister. Sister is proper, sir. Proper. No. Julia, sir, proper hai aur sister common. Very good. Proper. Julia, sister, jo hai, wo proper hai aur sister common. Proper hai aur sister common. Very good. Who answered this?
सर गुलरेज गुलरेज ओके हुमायूं गुलरेज वेल डन मोहम्मद मोहम्मद सैफुद्दीन इज क्वाइट नेक्स्ट सोलोमन वाज फेमस फॉर हिज विजडम सर सोलोमन प्रॉपर है और विजडम है विजडम कॉमन है एब्स्ट्रैक्ट विजडम कैन नॉट बी सीन The wisdom is abstract now. Getting? Now the next. Number six. Birds make their nest in trees. Proper. Birds common now. Collective noun. Common. Birds collective. Oh, common. Birds common. Collective. Common. Bete. Bird nest or tree. Common. Okay. Nest. Common. Trees be common. Okay. Next, a committee was appointed to study the collective situation. Collective. Committee is a collective noun and situation, common noun. Is a common noun. Nelson is known for his victory at Trafalgar. Proper. Both are proper. Proper. Very good. Proper. Very good. Trafalgar or Nelson, both are proper noun. The boys were proper. Congratulated on their performance. Boys कौन सा नाउन है? Common. Collective. बेटा common है. Common. Congratulated. Not collective. Common है. Common है. Collective नहीं है. I'll let you know. I will explain what is collective. Common. Okay. Common noun. We are not talking about the group of boys. We are not talking about the class of boys. We are just saying boys. Okay. So that is why it is a common noun. And their performance. Performance is. Abstract. Performance is abstract noun. Very good. He gave me a bunch of grapes. Collective. Very good. Bunch collective. Of grapes. Well done. Well done. Shabash. Now see the answer. Number one. See the answer yourself. Do you see the answer? Yes, sir. Is the screen in front of you? Yes, sir. Okay. Now, see the answer and match yourself what you have done mistakes or what was your right and how much you have gained. Okay. So, my dear students, and we are gonna just start, we have started our class and now we are just going to end our class on this here. Inshallah, in the next class, we were just going to start our pronoun, kinds of pronoun. Okay. So I think so you sir, have got yes sir compound noun ka dobara bata compound noun my dear two nouns hote hain unhe join karke ek noun banaya jata hai do noun ko join karke ek noun banaya jata hai use compound noun kehte hain suppose phir suniyega tooth daant ek noun hai tooth aur paste ek alag noun hai ya brush ek alag noun hai अब हम कहते थे टूथपेस्ट तो टूथपेस्ट ये कंपाउंड नाउन हो जाएगा हेयर ब्रश हेयर एक अलग नाउन है ब्रश इज अनदर नाउन लेकिन जब व्हेन वी से हेयर ब्रश तो इट मींस इट इज अ वन नाउन हम एक चीज का नाम दे रहे हैं ना उसमें दो नाउन इस्तेमाल हो रहे हैं लेकिन हम उसको एक नाम में मेंशन कर रहे हैं तो ये कंपाउंड नाउन होगा ठीक है गेटिंग यस सर ओके नाउ माय डियर स्टूडेंट्स अब हम इस क्लास को यहाँ पर ऑफ करते हैं एंड करते हैं लेकिन बेटा मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि इस क्लास को इंशाल्लाह आपने एंजॉय किया होगा इफ यू लाइक इट सो प्लीज गिव मी और द कमेंट्स ऑन फेसबुक और सॉरी व्हाट्सएप ग्रुप है ना उस पर आप कमेंट्स कीजिए कि आपको ये क्लास कैसी लगी ओके और माय स्टाइल ऑफ टीचिंग कैसा लगा क्योंकि इट इज रिक्वायरमेंट बेटा दैट्स व्हाई आई एम सेइंग यू एंड द नेक्स्ट टाइम आई विल नॉट लेट यू नो बट द फर्स्ट टाइम आई से टू यू ओके एंड वॉच माय वीडियो कीप वॉचिंग ओके थैंक यू सो मच अल्लाह हाफिज फी अमानिल्लाह इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी आप तमाम लोगों से अल्लाह हाफिज इजाजत दीजिए सईदुल्लाह खान आपके इंग्लिश टीचर ठीक है अल्लाह अल्लाह हाफिज I don't know.